सबसे पहले तो आप ये आवाज़ सुनो, छोड़ के दे। ये है टोयोटा बेल्टा 2014 मॉडल, जिसका फ्रंट से एक कैटलिटिक कन्वर्टर मिसिंग था, जिसके अंदर से जो इस्लामिक हनीकॉम था वो बीच में से निकला हुआ था। एक तो इसकी वजह से गाड़ी का साउंड बहुत ही ज़्यादा इरिटेटेड था, जिसकी वजह से कस्टमर बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब था। इसमें इंस्टॉल कर रहे हैं इसका अपना ओरिजिनल काबली कैटलिटिक कन्वर्टर, जो कि 10/10 कंडीशन में है, जिसकी 1 ईयर की वारंटी है। अगर कैटलिटिक कन्वर्टर का कोई इशू होता है तो उसका मैं जिम्मेदार हूँ। अगर आपको भी अपनी गाड़ी से रिलेटेड कोई कैटलिटिक कन्वर्टर या साइलेंसर चाहिए तो आप मेरे दिए गए नंबर पर व्हाट्सअप करके अपने मॉडल की पिन लोकेशन के साथ मशवरा कर सकते हैं। इसके बाद इसका जो फ्रंट वाला साइड है ये आपको क्लियर दिखा रहा हूँ। इसके अलावा इसकी जो बैक वाली ढोलकी है ये इसमें कोरे की लगी हुई थी, इंतहाई देसी और थर्ड क्लास ढोलकी थी, जिसकी वजह से बहुत ज़्यादा बैड साउंड था जो आपने सुना है। अल्हम्दुलिल्लाह इसमें जो अभी ओरिजिनल ढोलकी इसकी लगा के दे रहे हैं, जो कि बोल्ट टू बोल्ट ओरिजिनल बेल्टा की अपनी जापानी ढोलकी है। इसको लगाने के बाद इसका आपको रिजल्ट दिखाते हैं, ये भी आप मुकम्मल वॉच करें। और अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगती है तो आपसे गुजारिश है कि लाइक लाजमी कर दीजिएगा। जज़ाकल्लाह।